जय जगन्नाथ मु अम्लान नायक आसंतु नजर पकाइबा आज सारा दिन सबुठ बड़ खबर उपरे भिडियोटी को निश्चित शेष जाए देखा सहित आपण मान एरिया मानक कौन बड़ खबर अच्छी निहाती कमेंट माध्यम जनातु वीडियो भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करने सहित घंटी ऑल करने भूलि डेरी नक आरंभ करवा कौन। जय जगन्नाथ नंबर 1 आज सकाळुआ स्कूल गणशिक्षा विभाग पक्षर आसला बड़ अपडेट। राज्य में क्रमागत तापमात्रा वृद्धि पाउछि। पिला माने खरा समय स्कूल जाई पाठ पढ़ा संभव हेउना तेणु ग्रीष्म प्रवाह को दृष्टि रखी राज्य सरकार स्कूल समय परिवर्तन करिसेंती। आज सकाळुआ स्कूल नहीं गणशिक्षा विभाग पक्षर सूचना जारी करा जायछि। सकाळ 6:30 रु आरंभ हेबो स्कूल 10:30 रे सरिबो। एहा प्रथम रु द्वादश श्रेणी पर्यंत पिलांक पई लागू करा जायछि। एहा पूर्वरु आसंता एप्रिल 2 रु विद्यालय गुड़िकरे पाठ पढ़ा सकाळुआ आरंभ होबो बोली राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी सूचना देथिले। एही समय स्कूल में सुरक्षित पानीय जल ओआरएस पैकेट मौजूद रखिबा सह अन्य आवश्यक पदक्षेप नेबा पई निर्देश दिया जायतिला। जिलापाल माने निज जिलार पाणीपाग स्थिति को देखि विद्यालय खोलिबा निष्पत्ति नै पारबे बोली मंत्री कहिथिले। नंबर 2 पुणी बड़ सफलता गड़िला 30 माओवादी मुंड। सुरक्षाकर्मी को बड़ सफलता गड़िला 30 माओवादी मुंड। मालकानगिरी जिला सीमांत छत्तीसगढ़ बीजापुर जिलार गांगलरू जंगल पुलिस माओवादी मध्य जोरदार गुली विनिमय होता जो पृथक पृथक 2टी स्थान में 30 जन माओवादी मुंड गड़ी सूचना मिली। यही ऑपरेशन बेले जड़े जवान शहीद हो जाती जो सुरक्षाकर्मी और माओवादी मध्य गुली विनिमय होता से स्थान विपुल परिमाणर अस्त्रशस्त्र जबत करा जायछि। तेबे एही ऑपरेशन ले 30 माओवादी मध्य प्राथमिक सूचना अनुसार 20 जन बीजापुर और 4 जन माओवादी कांकेर अंचल में प्राण हराइछन्ति। आ 6 जनकर सठिक खबर मिल पारि नाही। पुलिस एनकाउंटर रे एही माओवादी माने निहत होइतिबा सूचना दैछन्ति बीजापुर एसपी। नंबर 3 14 जिला को कालबैशाखी वार्निंग वज्रपात सह कुआपथर वर्षार संभावना। आज राज्यर विभिन्न जिले में कालबैशाखीर संभावना रही। एथिपाई 14 जिला को वार्निंग करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। 4 जिला ऑरेंज 10 जिला येलो वार्निंग जारी करा जायछि। कालबैशाखी बेले वज्रपात पवन बिजुली और घड़घड़ी हेबार संभावना रही। एपरिक किछि स्थान में कुआपथर वर्षा हो पारे। तेबे आसंता 24 जाए विभिन्न जिले में कालबैशाखीर संभावना रही बोली भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जायछि। 4 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। जिला गुड़िक है मयूरभंज बालेश्वर केन्दुझर सुंदरगढ़। सेहीपरि 10 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। जिला गुड़िक है झारसुगुड़ा संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल भद्रक बरगढ़ सोनपुर बौद्ध और जाजपुर। जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षार संभावना रही। एथिसह केतेक स्थान में पवनर बेग घंटा प्रति 50 रु 60 किलोमीटर रहिबो बोली सूचना दैछि पाणीपाग केन्द्र। नंबर 4 विश्व पखाड़ दिवस पालित। गतकाली विश्व पखाड़ दिवस अवसर में भैरवपुर वासुदेवपुर स्थित दिव्यरमणी भवन ठारे साहित्य संस्कृति संगठन आमे भद्रक जिला आनुकूल्य विश्व पखाड़ दिवस पालित हो जायछि। एही अवसर में तात्पर्य उपरे विशिष्ट शिक्षाविद राज्यपाल पुरस्कार प्राप्त प्रधान शिक्षक तथा सुसाहित्यिक श्रीजुक्त सुधांशु शेखर मिश्र एवं अटल बिहारी महाविद्यालयर अवसरप्राप्त प्रोफेसर डॉक्टर वसंत कुमार दास पर्याप्त आलोचना रखिथिले। मंदारी महाविद्यालयर अवसरप्राप्त अध्यक्ष प्रोफेसर कृपा सिंधु महांती उत्सवर आभिमुख्य संबंध में निजर वक्तव्य रखिथिले। पखाड़ दिवसर आयोजक प्रोफेसर अटल बिहारी नायक तांको वक्तव्य माध्यम ओडिशार पखाड़ सारा विश्वर ओडिया समाजर आदृत एवं एहा ओडिया अस्मितार परिचय प्रदान करे। ग्रीष्म दिने ग्रीष्म प्रवाहरु शरीर को सुस्थ निरोग रखिबारे पखाड़ शाग भजा बढ़ी चूड़ा आदि घरे घरे होइथाए। सर्वशेष सौम्यरंजन महांती धन्यवाद अर्पण करथिले। नंबर 5 2025-26 नामलेखा प्रक्रिया को शीघ्र आरंभ करने उच्चशिक्षा विभाग पक्षर निष्पत्ति। आगामी शिक्षा वर्ष 2025-26 निमंते 2 वर्षिया बीएड एमएड बीएचएड पाठ्यक्रम रे नामलेखा प्रक्रिया शीघ्र आरंभ करा राज्य सरकार निष्पत्ति ग्रहण करिसेंती। छात्र छात्री मानकर भविष्यत बृहत्तर स्वार्थ को दृष्टि रखी शिक्षा वर्ष 2025-26 नामलेखा प्रक्रिया को शीघ्र आरंभ करने
विभाग पक्षरु निष्पत्ति नियाଯାଇଛି। एथिपाई आवेदनकारीଙ୍କ ପାଇଁ आसंता मार्च 24 तारिख ठारू कॉमन एप्लिकेशन फॉर्म पूरण प्रक्रिया आरंभ हेबो। विगत वर्ष भली आगामी शिक्षा वर्ष 2025-26 ପାଇଁ ମଧ୍ୟ 2 वर्षिया बीएड एमएड बीएचएड पाठ्यक्रम रे नाम लेखा एवं चयन प्रक्रिया एथिपाई उद्दिष्ट प्रवेशिका परीक्षार मार्क आधार रे ही कराजिबो। नंबर 6 एप्रिल 1 रु भुवनेश्वर गोवा को उड़िबो विमान। एप्रिल भुवनेश्वर गोवा को उड़िबो विमान। एने प्रधानमंत्री को धन्यवाद दिले मुख्यमंत्री मोहन माझी। राज्य सरकार को न्यू डेस्टिनेशन पॉलिसी अनुसार भुवनेश्वर गोवा को विमान चलाचल करिबो। नंबर 7 सुना खणीर हब हेउछि ओडिशा। मिलिलाणी 1,500 किलो अधिक। राज्यर पश्चिम और दक्षिणांचल में माटी तले खुंदी हो रही सुना। देवगढ़ पर सुंदरगढ़ नवरंगपुर कोरापुट और संबलपुर में भी मिलिलाणी सुनार संधान। पूर्वर देवगढ़ जिलार आडास रामपाली अंचल में मिलता सुना खणी भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण संस्था द्वारा तंबा पत्थर पर G20 स्तर में अन्वेषण बेले सुना पत्थर संधान मिलता। एवं सुंदरगढ़ नवरंगपुर अनुगुल कोरापुट मालकानगिरी संबलपुर और बौद्ध जिले में भी सुना खणी थिबा सूचना मिली। एजाएं 1500 किलोग्राम रु अधिक सुनार संधान मिलता नहीं विधानसभा चांचल्यकर तथ्य देइछंती खनि मंत्री विभूति भूषण जेना। केन्दुझर जिलार गोपपुर गाजीपुर माकड़चुआ सलेई कंडा डिमिरीमुंडा अंचल में सुना खणी चिन्हट पर अनुसंधान कार्य चली। नंबर 8 कनेस्टेबल नियुक्ति मामला मार्च 24 रे चूड़ांत शुणाणी। विभिन्न बाटालियन ले कनेस्टेबल नियुक्ति संपर्कित मामला रे गुरुवार हाईकोर्ट डिविजन बेंच रे शुणाणी असमाप्त रही। मार्च 24 अर्थात आसंता सोमवार चूड़ांत शुणाणी हेबो बोली जणा पड़छि। निज प्रक्रिया उपरे हाईकोर्ट को अंतरणीय अंकुश बलवत्तर रही। ओभर एज पिलांकु सुजोग देबाकु नै एही मामला होछि। ओडिशा रे पुलिस कनेस्टेबल पदवी पाई सर्वाधिक बयस सीमा 6 वर्षरु छाड़ करिसेंती। एथिपाई ओडिशा पुलिस राज्य चयन बोर्ड को नूतन विज्ञप्ति जारी करने को निर्देश देछंती। नंबर 9 अधिनायकों बैठक में बड़ निष्पत्ति बॉल ले लाड़ लगाइबा कटकणा हटाइला बीसीसीआई। मार्च 22 रे आईपीएल 2025 रो शुभारंभ हेबाकु जाउची। या पूर्वरु गुरुवार सबु दलर अधिनायकों बैठक अनुष्ठित होची। बीसीसीआई रो मुख्यालय मुंबई रे ही बैठक बसितिला। एथर एप्रिल ले अनेक नियम रे परिवर्तन घटिची। बॉलर को नै गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति निया जायछि। बीसीसीआई बॉल ले लाड़ व्यवहार उपरे लागिथिबा कटकणा को हटाई देछंती। एबे बॉल मैच रे बॉल उपरे लाड़ लगाई पारिबे। एहा सहित अनेक नियम रे परिवर्तन घटिची। नंबर 10 शक्तिशाली हेबो भारतीय सेना। अत्याधुनिक अस्त्र शस्त्र पाई कैबिनेट मंजूरी। एणिके आहुरी शक्तिशाली हेबो भारतीय सेना। अत्याधुनिक अस्त्र शस्त्र पाई कैबिनेट मंजूरी। 7000 कोटी चुक्ति रे मोहर मारिले प्रधानमंत्री। किणा जीव 307 एडवांस्ड टवेड आर्टिलरी गन सिस्टम और 337 अस्त्रशस्त्र परिवहन सामरिक जान। स्वदेशी प्रतिरक्षा उत्पादन को प्रोत्साहित करने एवं भारतीय सेना को अत्याधुनिक अस्त्रशस्त्र रे सज्जित करने दिगरे एही पदक्षेप एक प्रमुख निष्पत्ति। आर्टिलरी बंदूक गुड़ी को 155 mm बा 52 कैलिबर अटे। डीआरडीओ आर्टिलरी बंदूक गुड़ी को डिजाइन प्रस्तुत करने सहित एहाको विकसित करिछि। ए गुड़िकर निर्माण भारत फोर्ज बा टाटा एडवांस्ड सिस्टम द्वारा कराजिबो। भारत फोर्ज को 60% बंदूक निर्माण पाई दायित्व मिलिछि। नंबर 11 बुणाकार को मिलिबो सहायता दियाजिबो भत्ता। राज्य में बुणाकार को सरकार प्रोत्साहन देबे। एहा सहित वरिष्ठ बुणाकार पाई मध्य भत्ता व्यवस्था करा जायछि। एने योजना करा जायतिबा बेले शीघ्र लागू करा जिवो। एबे हंतसंत बयन और हस्तशिल्प विभाग पक्षरु कार्यपंथा ग्रहण करा जाउछि। बुणाकार और हस्तशिल्प कारीगर किभली स्वावलंबी हेबे एवं सेमानक प्रस्तुत सामग्री भलरे बिक्री बटा हेबो सेथिपाई सरकार विभिन्न योजना रे पदक्षेप ग्रहण करुछंती। जातीय स्तर रे पुरस्कृत बुणाकार को मध्य मेला गुड़िकर स्वतंत्र स्टल दिया जाउछि। विगत 2018 रु प्रतिवर्ष बुणाकार सर्भे करा जाउछि। नुआ बुणाकार को मध्य प्रतिवर्ष सर्भे रे शामिल करा जाउछि। सर्भे आधार रे सरकार नीति रे पदक्षेप ग्रहण करुछंती।
नंबर 12 केंद्र सरकारी कर्मचारी बड़ खबर पेंशन योजनार नुआ नोटिफिकेशन जारी पेंशन पाठी नियामक एवं विकास प्राधिकरण गुरुवार एक एकीकृत पेंशन योजना यूपीएस कार्यकारी करने एक विज्ञप्ति जारी करिछि। योजना अनुसार अवसर पूर्व 12 मासरे मिलुथिबा हाराहारी मूल दरमार 50% निश्चित पेंशन भाव में देवर व्यवस्था अछि। एही विज्ञप्ति जातीय पेंशन प्रणाली अधीन रे थिबा केंद्र सरकारी कर्मचारी जानुआरी 24 2025 रे सरकार द्वारा जारी करा जायतिबा यूपीएससी विज्ञप्ति को अनुसरण करे। नंबर 13 प्रथम रु पंचम श्रेणी पिलांको मिलिबो जादूपेड़ी राज्य सरकार 2025-26 शिक्षा वर्ष जातीय शिक्षा नीति 2020 को पर्यायक्रमे कार्यकारी करेंगे। सबु प्राथमिक विद्यालय रे गोटे लेखाएं अतिरिक्त प्राक प्राथमिक श्रेणी बा शिशु बाटिका खोलिबा को राज्य सरकार निष्पत्ति नेछंती। 5 रु 6 वर्ष बयसर पिलांको प्राक विद्यालय शिक्षा बा शिशु बाटिका पाई नाम लेखा और 2025-26 शिक्षा वर्ष प्रथम श्रेणी पाई नाम लेखा बयस को 6 वर्ष किंबा तदूर्ध वर्ष बोली घोषणा करा जायछि। जादूपेड़ी एनसीईआरटी द्वारा जातीय पाठ्यक्रम ढांचारे विकसित करा जायछि। राज्य रे प्रत्येक डीआईईटी द्वारा जादूपेड़ी सामग्री विकसित करा जायछि। नंबर 14 भारत विरुद्ध रे बड़ षड्यंत्र चाइना ठारू फाइटर जेट किणिला पाकिस्तान भारत विरुद्ध रे सेना प्रस्तुत करिबारे व्यस्त थिबा चाइना एवं पाकिस्तान को एक बड़ झटका लागिछि। सेहबाज सरकार चाइना ठारू किणिथिबा पंचम पीढ़ीर गुप्त युद्ध विमान J-35 रो तथ्य लीक हो जायछि। चाइनार गोइंदा विभाग राज्य सुरक्षा मंत्रालय अर्थात MSS एहाको निश्चित करछि। एथिपाई चाइना एक विदेशी गोइंदा संस्था को तथ्य लीक करबा अभियोग रे पूर्वतन प्रतिरक्षा इंजीनियर लिंग को फांसी दंड देछि। पाकिस्तान हेउछि विश्वर प्रथम देश जी J-35 स्टील्थ लड़ुआ विमान पाई चाइना सहित चुक्ति स्वाक्षर करिछि। केवल एतिक नुहे पाकिस्तान तार पायलट मानकु तालीम पाई बेजिंग पठाइछि। युद्ध विमान J-35 रो तथ्य लीक हेबा खबर प्रकाश पाइबा परे पाकिस्तान प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ चापग्रस्त होई जाइछन्ति। नंबर 15 पिपिली को पुणी बार्ड फ्लू भय किछि दिनर विरति परे एबे पुणी थरे पिपिली को फेरिला बार्ड फ्लू। पिपिली रे पुणी कुकुड़ा मड़क अजଣା रोगरे अनेक फार्म रे शह शह कुकुड़ा मरी पड़िथिबा जଣା पड़िछि। जाहाको नै चिंतारे पड़िछन्ति कुकुड़ा चाषी। वर्तमान जदि प्रशासन पक्षरु कोनोसी पदक्षेप न निया जाय आगामी दिन रे भयंकर परिस्थिति देखा देबार आशंका रहछि। मरिथिबा कुकुड़ा को चाषी पोतिबो केमिति ताको नै चिंतारे प्रशासन तरफरु परीक्षा करबाको चाषी दाबी करूछन्ति। गत सप्ताह पिपिली अंचल रे अनेक फार्मरु 2000 अधिक कुकुड़ा मरिथिबा नै सूचना मिलछि। नंबर 16 सबु शिक्षक अध्यापकों को मिलिबो ग्रांटीनेड हाईकोर्ट राज्यर समस्त विद्यालय महाविद्यालयर शिक्षक अध्यापक मानकु 1994 नियम अनुसार ग्रांटीनेड दरमा प्रदान करबा को राज्य सरकार को हाईकोर्ट निर्देश दैछन्ति। 300 आवेदनकारी शिक्षक अध्यापकों पक्षरु आगत मामलार एकत्र शुनानी करी विचारपति बिरजा प्रसन्न शतपथी एही आदेश प्रदान करिसेंति। उक्त आदेश फल राज्यर लक्षाधिक शिक्षक अध्यापक उपकृत हेबे। राज्य सरकार 1994 मसीह एक आईन प्रणयन करथिले। तदनुसार राज्यर विभिन्न विद्यालय एवं महाविद्यालयर शिक्षक और अध्यापकों ग्रांटीनेड लागू करथिले। एही आईन अनुसार जड़े शिक्षक बा अध्यापक 5 वर्ष चाकरी करबा परे मोट दरमार 3 भागरु गोटे भाग पाउथिले। नंबर 17 दीर्घ 1 वर्ष परे खाली हेला संफू खनौरी बड़ कृषकों टेंट उपर चलिला बुलडोजर। दीर्घ 1 वर्ष परे खाली हेला संफू खनौरी बड़ कृषकों टेंट उपर चलिला बुलडोजर। बुधवार राति रे संफू एवं खनौरी बड़रू कृषकों को हटाइला पंजाब पुलिस। कृषक नेता जगजीत सिंह उलेला एवं श्रवण सिंह पांधेर समेत 700 कृषकों को हेफाजत को नेला पुलिस। घटनास्थल में 3000 पुलिसकर्मी नियोजित। पटियाला रेंज डीआईजी संदीप सिंह सिंधु नेतृत्व में कृषकों को धारणास्थल हटाई दि जाइछि। 2024 फेब्रुआरी 13 तारिख विभिन्न दाबी नहीं संफू खनौरी बड़े कृषक माने धारणा देथिले। दीर्घ 13 मास परे सेमानंकु एबे धारणास्थल हटा जाई संफू बॉर्डर खाली करा जाइछि। राज्य सरकार निर्देश क्रमे पुलिस कृषकों को धारणास्थल हटाइछि। नंबर 18 ओडिशा रे खुलिबो सेंटर ऑफ एक्सलेंस।
दक्षता विकास क्षेत्र में ओडिशा रे खोलिबो गोटिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एने दक्षता विकास और औद्योगिकता तथा शिक्षा राष्ट्रमंत्री जयंत चौधरी सूचना दैछंती। लोकसेवा भवन में मुख्यमंत्री को केंद्र मंत्री जयंत चौधरी गुरुवार साक्षात करछंती। राज्य में विभिन्न केंद्रीय योजनार कार्यकारिता उपरे आलोचना करछंती। बैठक रे ओडिशा रे अधिक दक्षता विकास केंद्र खोलिबा संपर्क में आलोचना होइतिला। चलित वर्ष बजेट रे दक्षता विकास क्षेत्र में 5टी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस रो प्रावधान रखा जायछि। सेथिरु गोटिए ओडिशा रे खोलाजिबो बोली केंद्र मंत्री कहिथिले।